वेलकम टू हेटर टेक। आज हम बताने जा रहे हैं जेब्रॉनिक्स की तरफ से आने वाला मैकेनिकल कीबोर्ड जेब नाइट्रो प्रो के बारे में, जिसके अंदर 10 GB रेड सीटीज आती हैं और इसका कुछ बॉक्सिंग एक्सपीरियंस जो कि मैं सिनेमैटिक बता दूंगा हाल फिलहाल के लिए इसी के कीबोर्ड। तो आइए इसकी डिटेल में बात करते हैं। I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. तो आइए सबसे पहले बात करते हैं हम इसकी बिल्ड क्वालिटी की। ये बिल्कुल ही हार्ड प्लास्टिक से बनाया गया और वेट में भी हैवी है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और साथ ही साथ इसके अंदर हमें मिलता है टाइप सी पोर्ट, यानी कि ये डिटैचेबल कीबोर्ड है। आप चाहो तो इसकी केबल को बाहर निकाल के अपने साथ कैरी कर सकते हो, वरना इसके अंदर लगा के आप इसको यूज़ कर सकते हो। साथ ही साथ हमें यहाँ पे इसको केबल को मैनेज करने के लिए ऐसा स्ट्रक्चर दिया गया है। अगर आपके डेस्क के ऊपर या आपका लैपटॉप जहाँ कहीं पे भी पड़ा है या पीसी जहाँ पे भी पड़ा है, उस साइड में आप इसकी केबल को मैनेज करके रख सकते हो, या आप सीधा स्ट्रेट निकालना चाहते हो स्ट्रेट निकाल सकते हो। इसमें हमें 2 लेवल्स देखने को मिल जाते हैं। ये है फर्स्ट लेवल जो कि कुछ बड़ा है, और ये है इसका सेकेंड लेवल जो कि छोटा है। ठीक है, अब बात करें हम इसकी साउंड की, तो आप साउंड जैसे कि सुन सकते हो बहुत कम है एज़ कम्पेयर टू ब्लू स्विचेस, क्योंकि ब्लू स्विचेस बहुत ही साउंड में लाउडली होते हैं। अब बात करते हैं इसकी केबल की, तो केबल इसके साथ आती है ये वाली जो कि एकदम ग्रेडेड है, हाई क्वालिटी केबल है। साथ ही साथ ये गोल्ड प्लेटेड केबल है। USB टाइप है, USB टाइप सी है। USB टाइप ए तो एज यूजुअल हमारे लैपटॉप के अंदर या पीसी के अंदर कनेक्ट हो जाएगा, और टाइप सी वाली ये जो पोर्ट है, मैंने आपको अभी इसका पोर्ट बताया, उसमें कनेक्ट हो जाएगा। तो आइए इसको लैपटॉप से कनेक्ट करते हैं और इसके फीचर्स के बारे में जानते हैं। तो USB टाइप ए तो मैंने अपने लैपटॉप में जोड़ दिया। अब USB टाइप सी को मैं अपने इस कीबोर्ड के अंदर जोड़ दूँ। तो ये रहा टाइप सी पोर्ट और ये गई टाइप ए की, ये टाइप सी केबल। जैसा कि आप देख सकते हो टाइप सी केबल इससे जुड़ चुकी है। अब मैं चाहूँ तो इसको इस टाइप से करते हुए इसको केबल को यहाँ पे फंसा दूँगा। ये देख सकते हैं जैसे कि आप, मैं इसको फंसा देता हूँ। ये कुछ इस तरह से यहाँ से घूमती हुई इस साइड से बाहर आ जाएगी। आप इसको थोड़ा सा ऐसे दबा देना, ये देखिए आप, ये साइड से ऐसे दब जाएगी। और आप चाहते हो यहाँ से बाहर निकालना है, यहाँ से बाहर निकल जाएगी स्ट्रेट। और आप चाहते हो लेफ्ट साइड से बाहर निकालना, तो आप वहाँ से भी निकाल सकते हो। ठीक है, बात करते हैं इसकी सामने रख के। तो ये है हमारा मैकेनिकल कीबोर्ड, जो कि इसके अंदर RGB आती है, और बेसिक बात है। अब जैसे इसमें एक फीचर है FN के साथ, अगर हम फोन दबाएंगे तो ये बंद हो जाएगा, एज ए नॉर्मल कीबोर्ड के जैसे काम करेगा। ठीक है, और अगर हम इसे वापस FN के साथ ही दबाएंगे तो इसका ये फर्स्ट मोड है, जो कि बेसिक सा मोड है और कुछ नहीं। हाँ, इसमें एक चीज़ जो कि मुझे छोटा सा ड्रॉबैक लगा, जैसे ये जो ग्रीन कलर है, ये जो ग्रीन कलर जहाँ पे है वो वहीं पे ही रहेगा। जैसा हम ये नहीं चाहते कि येलो कलर यहाँ पे आ जाए या ये वहाँ चला जाए, ये इसमें कस्टमाइजेशन नहीं है, जो कि इतना बड़ा ड्रॉबैक शायद नहीं हो सकता है। किसी को अच्छा लगे किसी को ना लगे। हाँ, पर इसके अंदर 90 LEDs मोड है, वो मैं आपको बता देता हूँ। FN के साथ अगर आप ये INS का बटन दबाओगे तो इसका ये फर्स्ट मोड, ये फिर सेकंड आ जाएगा, ये थर्ड, ये फोर्थ, ये फिफ्थ, ये सिक्स्थ, ये सेवन, और ये 8, ये 9, ये 10, ये 11, ये 12, ये 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19। ठीक है, और ये वापस अपना आ चुका है नॉर्मल मोड पे। अब इसमें हम इसकी ब्राइटनेस की, LED की जो ब्राइटनेस है उसको हम भी
तेज़ या कम कर सकते हैं FN के साथ अगर लोअर की दबाएंगे। तो ये देखिए जैसे कि ये कम हो चुका है, और साथ ही साथ ये जो आपको इंडिकेटर्स दिख रहे हैं ये भी आपको शो करेंगे कि ये मैक्स लेवल पे जा चुकी है। जैसे कि आप देख सकते हो सारे ब्लिंक कर रहे हैं, और अगर हम अप की दबाएंगे तो ये देखिए ये ब्राइट होना शुरू हो जाएगा, और ये आपको इंडिकेटर्स सारे बता रहे हैं कि ये मैक्स पे है। अगर हम राइट एरो की दबाते हैं तो इसका जो मूविंग स्टाइल है वो फास्ट हो जाएगी। जैसे अब ये है, इसको मैंने अगर दबाता हूँ तो जैसे ये अभी मैक्स पे है, ये इतना फास्टली मूव कर रहा है। अगर मैं इसकी स्पीड को कम करना चाहूँ तो FN के साथ अगर मैं लेफ्ट साइड वाली की दबाता हूँ, जैसे आप देख सकते हो इसकी स्पीड धीरे हो चुकी है। और अपने साथ 1000 हर्ट्ज़ की पोलिंग रेट लेके आता है, और साथ ही साथ इसके अंदर टाइपिंग एक्सपीरियंस जो कि बहुत ही अच्छा है। और आप गेम खेलना चाहते हो तो वो गेमिंग के लिए ही ये कीबोर्ड बना है, तो आप इसमें कोई परेशानी नहीं होगी, अच्छे से गेम चलेगा। बात करते हैं इसकी प्राइस की, ये आता है 2500 रुपीज़ का। ऑफलाइन मैंने परचेज़ किया इसको, ऑनलाइन हो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से जाके भी खरीद सकते हैं। ज़ेब्रॉनिक की ऑफिशियल वेबसाइट का भी लिंक आपको प्रोवाइड करूँगा, तो आप वहाँ जाके इस कीबोर्ड को देख सकते हैं, और आपको अच्छा लगे तो परचेज़ कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करो, और मैं मिलता हूँ आपको इसके नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।